जानवरों की चांद यात्रा। एक हरे भरे जंगल में सभी जानवर रहते थे। हाथी, शेर, खरगोश, बंदर, मोर और भी कई। एक दिन रात को सभी ने आसमान में चमकते हुए गोल गोल चांद को देखा। खरगोश ने कहा, कितना सुंदर है चांद, काश हम वहां जा पाते। सब जानवर उत्सुक हो उठे। तभी हाथी बोला, क्यों न हम सब मिलकर चांद की सैर पर चलें। अगले ही दिन जंगल के जानवरों ने मिलकर लकड़ियों और बांस से एक बड़ा रॉकेट बनाया। पक्षियों ने ऊपर से पंखों से बांधकर उसे सजाया। बंदरों ने पेड़ों से रस्सियां लाकर मशीन की तरह जोड़ी। मेहनत के बाद आखिरकार रॉकेट तैयार हो गया। सब जानवर खुशी से झूम उठे। रॉकेट में सबसे पहले शेर बैठा, क्योंकि वह जंगल का राजा था। उसके साथ हाथी, हिरन, बंदर, खरगोश और मोर भी चढ़ गए। तोते और कबूतर रास्ता दिखाने के लिए ऊपर उड़ते रहे। जब रॉकेट ने उड़ान भरी तो पूरा जंगल जय जय के नारे से गूंज उठा। कुछ ही देर में वे बादलों के पार पहुंच गए। तारे पास से गुजरते हुए उन्हें टिमटिमाकर अभिवादन कर रहे थे। सब जानवर पहली बार इतनी ऊंचाई से धरती को देख रहे थे। नीला, हरा गोल जैसे खिलौने की गेंद। आखिरकार उनका रॉकेट चांद पर उतरा। चांद की धरती सफेद और चमकदार थी। वहां कोई पेड़ पौधे नहीं थे, लेकिन हर तरफ चांदी जैसी रोशनी बिखरी थी। मोर ने अपने पंख फैलाकर नाचना शुरू कर दिया और उसकी छाया चांदी की रेत पर चमक उठी। खरगोश ने खुशी से कहा, अब तो सच में मेरी धरती चांद पर है। बंदर चांद के गड्ढों में कूद कूद कर खेल रहे थे, जबकि हाथी ने वहां झंडा गाड़ दिया जिस पर लिखा था, जंगल की ओर से प्यार भरी नमस्ते। सब जानवरों ने मिलकर चांद पर पिकनिक की, गाने गाए और नाच किया। वे चाहते थे कि उनकी यह याद हमेशा जीवित रहे। कुछ समय बाद जब सूरज